हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बताने जा रही हूँ सर्दी जुकाम के 2 नुस्खे जो सीजनल सर्दी जुकाम होते हैं उसको ठीक करने का उपाय। ये दोनों ही नुस्खे ट्राइड एंड टेस्टेड हैं। ये है अजवाइन के पत्ते, इसको आप तोड़ लें। इनको तोड़कर अच्छे से पानी में इसको धो लें। फिर उसे 1 लीटर पानी में हमें इसको बॉईल करना है अच्छे से। जब ये बॉईल हो जाए तब हमें इसको थोड़ा ठंडा करके फ्लास्क में भर लें। हमें इसे दिन में 3 से 4 बार इसको सिप करके पीते रहना है। आप इसे बच्चों को भी दे सकते हैं। दूसरा नुस्खा है 1/4 चम्मच हल्दी लेना है, 1/4 चम्मच काली मिर्च लेनी है, उसमें 1 चम्मच शहद मिला लें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। 1-1 चम्मच करके 2 से 3 बार जरूर लें दिन में। आपको ये नुस्खे अच्छे लगे हो तो लाइक करें, शेयर करें।